हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल ब्यूटी विद निगार। दोस्तों, मौसम बहुत तेज़ी से चेंज हो रहा है और मौसम के इस बदलते हुए मौसम में हम सबको कफ़ एंड कोल्ड की प्रॉब्लम हो जाती है, यानी सर्दी और ज़ुकाम हो जाता है और हम बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हैं। हमारी नाक बंद हो जाती है, खांसी आती है। तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक हर्बल टी जो पीने में भी बहुत टेस्टी है और ये इतनी कमाल की है कि आपको सर्दी ज़ुकाम बिल्कुल छूमंतर हो जाएगा। इससे आपके कफ़ और कोल्ड और खांसी में ये बहुत ज़्यादा रिलीफ पहुंचाएगी और आप इसको ऐसे भी पी सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी आपको पीने में। अगर आपको कफ़ एंड कोल्ड नहीं है तो आप तब भी इस हर्बल टी को पी सकती हैं। तो फ्रेंड्स, मुझे भी कफ़ एंड कोल्ड हुआ है तो मैं आज ये हर्बल टी अपने लिए बनाने जा रही थी। तो मैंने सोचा आपके साथ भी मैं ये वीडियो शेयर करूँ कि मुझे कफ़ एंड कोल्ड होता है तो मैं क्या करती हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो और देखते हैं कि ये हर्बल टी हमें किस तरह बनानी है। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ले लिया है एक खाली बाउल और इसमें मैं ऐड कर रही हूँ एक छोटा टुकड़ा अदरक का। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ 5 पत्तियाँ तुलसी की। फ्रेंड्स, जितने भी इंग्रेडिएंट्स मैं इसमें डाल रही हूँ ये सब हमारे इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करते हैं। प्राकृतिक चीज़ें हैं, नेचुरल चीज़ें हैं जो कि हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा पहुँचाती हैं, हमारे सर्दी ज़ुकाम और कफ़ एंड कोल्ड में रिलीफ पहुँचाती हैं। इसके बाद अब मैं ऐड कर रही हूँ 2 लौंगे। इस तरह से आप 2 लौंग ले लीजिए और अब मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पे 5 काली मिर्च। इसमें इस तरह डाल दीजिए आप। एक छोटा टुकड़ा आपको लेना है दालचीनी का, जो कि हम घर में यूज़ करते हैं अपने। दालचीनी ले लीजिए और एक छोटा सा मीडियम साइज़ का तेज़पत्ता। जिन भी चीज़ों का मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ ये हमारे कफ और कोल्ड में तुरंत राहत पहुँचाएंगे। और इसको पीने का तरीका भी मैं बताऊँगी। इसमें 2 चीज़ें और ऐड करके आपको ये हर्बल टी पीनी है। तो फ्रेंड्स, अब मैं यहाँ पे ले रही हूँ एक पैन जिसमें मैं इसको बनाऊँगी और इन सारी चीज़ों को मैं इसमें डाल दूँगी और इसमें मैं अब ऐड कर दूँगी 2 कप पानी इस तरह से। और दोस्तों, इसको अब हम गैस पे रखकर तब तक पकाएंगे जब तक कि इन सारी हर्ब्स का कलर इस पानी में आ नहीं जाता। तो फ्रेंड्स, हमें इसे तब तक पकाना है जब तक कि ये 2 कप पानी 1.5 कप नहीं हो जाता और इस सारी चीज़ों का कलर इस पानी में अच्छी तरह से आ जाए। उसके बाद हम गैस को बंद कर देंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारी हर्बल टी बनकर तैयार है। कप ले लेंगे और उसमें हम डालेंगे 1 चुटकी नमक, जो कि आपके गले में अगर स्वेलिंग होगी तो उसको भी उसमें रिलीफ पहुंचाएगा, अगर गले में ख़राश होगी तो भी रिलीफ पहुंचाएगा फ्रेंड्स। और इस हर्बल टी को हम हाफ कप ले लेंगे इस तरह से। इस तरह से ले लीजिए। और दोस्तों, अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा लेमन जूस, जो कि विटामिन सी की कमी को हमारे पूरी करेगा, क्योंकि विटामिन सी की कमी से ही हमें कफ एंड कोल्ड होता है। और दोस्तों, इसको आपको गुनगुना गुनगुना ही पीना है। आप दिन में 3 बार आप इस रेमेडी को ले सकते हैं, इस हर्बल टी को ले सकते हैं। आपके कफ एंड कोल्ड में बहुत ज़्यादा रिलीफ पहुँचेगा और गुनगुना गुनगुना आपको इसको पीना है। रात में सोने से पहले आप इसको पी के सोइए और इसको पीने के बाद आप किसी भी चीज़ को फिर नहीं खाएंगे। आपको कुछ भी नहीं खाना और इसको पी के आराम से सो जाना है। सेकेंड डे आप देखेंगे कि आपके कफ एंड कोल्ड में काफ़ी ज़्यादा हद तक रिलीफ हो गया है। तो फ्रेंड्स, ये था मेरा आज का वीडियो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। अगर आगे भी आप इसी तरह की रेमेडी चाहते हैं जो 100% नेचुरल इफेक्टिव हो तो सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल ब्यूटी विद निगार और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि आपको मेरे इफेक्टिव वीडियोज़ और रेमेडीज़ इसी तरह मिलते रहें। तब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और देखते रहिए मेरा चैनल ब्यूटी विद निगार।